हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आया हूँ एक सुपर ब्यूटीफुल जगह पे। नेचर का वाइब लिटरली नेक्स्ट लेवल है। पूरा एरिया इतना पीसफुल लग रहा है। बस हवा चल रही है और बर्ड्स की आवाज़ आ रही है। यहाँ का सीन देख के एक ही बात बोलनी पड़ती है, समटाइम्स यू जस्ट नीड टू एस्केप एंड फील द नेचर। अगर आपको भी ऐसे काम प्लेसेस पसंद हैं तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब करो फॉर मोर अमेजिंग ट्रैवल व्लॉग्स. Alilalampas o edibin mo iwan